आम आक्वारियम आज बहुत मैला देखा कहीं मुझे बहुत दिन है सफा कर पार्नी आ तार पछपटे भी बहुत अणु टाइप किसी होगला अब तार पानी गुड़ा देखते भी बहुत जबर हो जाए फिश फुड भी खत्म हो जाता से मुझे बजार जा गोटे फिश फुड भी नहीं आसिली तो आज चलो सफा करदे आग तार पानी गुड़ी को गोटे बाल्टी को बाहर करदेली नुआ पानी में मेडिसिन मिसे से पानी को आड करदेली धीरे धीरे से पानी गुड़ी को एक्लिमेंट करदेली तापर तार फिल्टर को सफा करदे फिल्टर तो बहुत मैला हो जाए ऑक्सीजन भी ठीक से फ्लो हो पार नाला फिल्टर को सफा कलापर केते गुड़े मैला बाहला फाइनाली आम आक्वारियम रेडी हो जाए केमती लगे आपको आम आक्वारियम जल्दी जल्दी कमेंट करूँ।